तुम्हारा वीडियो पता अच्छी भी है? लगे तो लाइक सब्सक्राइब और कमेंट जरूर करना मेरा भाई। हेलो गुरु भाई, यहाँ पे आपके छोटे भाई की लड़ाई हो गई। कहाँ पर? यहीं सिटी पार्क में। एक मिनट। भाई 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 भाई, यार मेरा छोटा भाई है, छोड़ो यार। छोटा भाई है ना तो घर पे रख इसको। मैं समझाता हूँ। अबे तेरा दिमाग खराब है क्या? तुझे कितनी बार मना किया है कि लड़ाई मत किया कर। ये माँ की गाली दे रहा था, आप होते तो क्या करते? मैं होता तो बात नहीं करता।